नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं या पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इससे होगा यह है, जब भी हम नई वीडियो जॉब से रिलेटेड YouTube पर अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। अब चलते हैं आज की वीडियो पे। आज की वीडियो जो है वेस्ट सेंट्रल रेलवे रिक्वायरमेंट है, ट्रेड एप्टिट्यूड्स की वैकेंसी है, जो कि लोकेशन रहेगी भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर। और जॉब का नाम है ट्रेड एप्टिशियन और टोटल पोस्ट हैं 200 और वेतन रहने वाला है जो उनके नियम के अनुसार ही रहेगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, हाई स्कूल 10वीं में मिनिमम मार्क्स 50% होनी चाहिए। आई टी आई की होनी चाहिए NCVT से, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस है रिटन एग्ज़ाम विद इंटरव्यू, ठीक है। एज रहने वाली 15 से 24 ईयर और उनके नियम के अनुसार छूट भी मिल सकती है। इच्छुक कैंडिडेट ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक नीचे दिया हुआ है। इस भर्ती से जुड़ी अधिक जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में है। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। एप्लीकेशन फ़ीस है जो कि जर्नल OPC के लिए हैं 170 रुपये और जो SC ST है उसके लिए रहेगी 70 रुपये ओनली, ठीक है। और आप ऑनलाइन पे भी कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग, जिससे भी आपको सही लगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। कहाँ से डाउनलोड करेंगे तो हम आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप कहाँ से करेंगे तो हम आपको कहीं और नहीं भेजने वाले, हम आपको डायरेक्ट लिंक पर प्रोवाइड करा देंगे डिस्क्रिप्शन में। आप वहाँ से हैंड टू हैंड अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको बार बार कहीं सर्च भी नहीं करना पड़ेगा कि हम अब कैसे अप्लाई करें, ठीक है। धन्यवाद। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।